نحمده ونصلي على رسول الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سٹیج پہ تشریف فرما قائدین پاکستان پیپلز پارٹی پیپلز یوتھ پی ایس ایف جملہ عہدیداران پاکستان پیپلز پارٹی جن میں وٹ کی جملہ عہدیداران یونین کونسلز کے جملہ عہدیداران پیپلز یوتھ کے جملہ یونین کونسل اور وارڈ کے جملہ عہدیداران میں سب سے پہلے نذیر دانش صاحب آپ کو اور جتنی بھی تنظیمی عہدیداران ہیں کارکنان پاکستان پیپلز پارٹی کے میں آپ سب کو دل کی عمیق گہرائیوں سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں مبارکباد پیش کرتا ہوں یہ خالصتاً یہ پروگرام آپ کا پروگرام ہے شہید بی بی آپ کی قائد ہے یہ پروگرام آپ نے منعقد کیا اس پروگرام کے وارث آپ ہیں اس پروگرام کی اکثریت میں جتنے بھی مقررین تھے وہ آپ میں سے تھے اس کی ملکیت آپ کی ملکیت ہے اور آپ ہی کے پاس رہنا چاہیے اس لیے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو اور محترمہ شہید آپ کی قائد تھی آج آپ نے اپنی قائد کی برسی کی یہ تقریب منعقد یقینی طور پہ یہ ثابت کیا کہ آپ شہید ذوالفقار علی بھٹو اور شہید بینظیر بھٹو کے سچے اور حقیقی وارث ہیں میں آپ تمام کارکنان کو تمام عہدیداران کو تمام تنظیموں کو دل کی عمیق گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کامیاب تقریب کے انعقاد کا میں اسی یہ بات کہتا ہوں ریکارڈ میں رہنی چاہیے چیزیں کہ میں نے کراچی جانا تھا میں پروگرام اس طرف آنے کا نہیں تھا آج کی تقریب میں لیکن مجھے اچانک اسلام آباد سے میں واپس آیا میں گزشتہ رات 9 بجے رات کو گھر پہنچا اس پروگرام کی تیاری کے حوالہ سے مجھے کوئی کریڈٹ نہیں جاتا یہ سارے کا سارا کریڈٹ اگر جاتا ہے تو پارٹی کے کارکنوں کو جاتا ہے آپ کو جاتا ہے وزاران کو جاتا ہے اس میں سرمایہ آپ کا وقت آپ کا اس لیے کہ یہ پارٹی آپ کی ہے وہ قائد بے نظیر قائد شہید ذوالفقار علی بھٹو کی بیٹی وہ آپ کی قائد تھی اس بنیاد پہ میں آپ تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کیر سے ساتھی نہیں آ سکے شاردا سے بھی ساتھیوں کو منع کیا گیا تھا کہ نہ آئیں آج کیر کے دوستوں نے وہیں پروگرام رکھا ہے قرآن خوانی کا پروگرام دیگر تقسیم کی بی بی شہید کے حوالہ سے میرے دوستو آج بی بی شہید کی 11ویں برسی ہے پورے آزاد کشمیر میں پورے پاکستان میں اور پوری دنیا کے اندر جہاں بے نظیر شہید کے چاہنے والے موجود ہیں آج بی بی کی شہادت کا دن عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے آج قرآن کریم کی تلاوت کر کے صدقہ خیرات کر کے بی بی کو اسال ثواب کیا جا رہا ہے بی بی سے ہمارا خون کا رشتہ تو نہیں لیکن ہمارا روح کا رشتہ بی بی شہید کے ساتھ ہے بی بی شہید کے باپ ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ ہے اور یہ رشتہ انمٹا میرے دوستو خونی رشتے چھپ جاتے ہیں لیکن یہ جو رشتہ ہے حقیقی رشتہ ہے یہ کبھی ختم نہیں ہوتا میرے دوستو بی بی شہید ہے اور اس سے پہلے اس کے باپ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے جان دی اس کے بھائیوں نے جان دی اور پھر بی بی شہید نے جان دی اس ملک کے غریب کے لیے اس ملک کے دہقان کے لیے اس ملک کے کسان کے لیے آج میں صبح سے ہر ایک سے کہہ رہا تھا کہ آؤ اسٹیج پہ آؤ آ کے بات کرو اپنے معافی ضمیر کا اظہار کرو جو تم پہ بیتی ہے اس کا اظہار کرو اس کا تذکرہ کرو احتجاج کرو بولنے کا ہنر ہے تمہارے پاس اور یہ بولنے کا ہنر پاکستان میں ذوالفقار علی بھٹو شہید اور بی بی شہید نے دیا اور نیلم ویلی کے اندر ہم میاں غلام رسول رحمت اللہ علیہ اس کی جلائی ہوئی شمع کو آج تک روشن رکھے ہوئے ہیں اور یہ پیغام غریب کے ہاتھ میں یہ جھنڈا جو ہے یہ بی بی شہید کا جھنڈا ہے
नीलम में इस झंडे को मुतारफ मियां गुलाम रसूल मरहूम रहमतुल्लाह अलैह ने किया और आज तक मियां गुलाम रसूल रहमतुल्लाह अलैह को चाहने वाले उसके सच्चे पैरोकार कुछ दो नंबर लोग भी आ गए मार्केट में, उसके सच्चे पैरोकार जो है उन्होंने इस झंडे को इसी तरह सर बुलंद रखा है और हमें उम्मीद है इंशाल्लाह ये परचम हमेशा सर बुलंद रहेगा। ये गरीब का परचम है मेरे दोस्तों। मियां गुलाम रसूल मरहूम ने इन लोगों को, इस इलाके के लोगों को, जो मजलूम तबका था उसके जबानदी, उसको ये एहसास दिलाया कि तुम्हारे पास ये जो वोट की पर्ची है ये फैसला कुन हकीकत है, ये तख्ते भी पहुंचाती है और तख्ते पे भी पहुंचाती है, ये इकतदार की उन ऊंचाइयों बुलंदियों पे भी पहुंचाती है और पस्ती तक भी पहुंचाती है। इस पर्ची की हैसियत और अहमियत का अदराक एहसास मियां गुलाम रसूल रहमतुल्लाह अलैह ने यहां दिया और पाकिस्तान से ये दर्स भुट्टो शहीद ने हमें दिया, बीबी शहीद ने, उसको लेके आगे बढ़ी। मेरे दोस्तों आज कहा जा रहा है, पीपल्स पार्टी के हवाले से भांग भांग की बोलियां बोली जा रही है। चंद दिन पहले कुछ नाखल्फ लोगों का यहां इज्तमा हुआ और मैंने उनके वीडियो के कुछ क्लिप सुने कि 7 जनवरी के बाद पीपल्स पार्टी का खात्मा हो जाएगा। और बदबख्तों पीपल्स पार्टी को तो जियाउल हक, पीपल्स पार्टी को तो मुशर्रफ अपने भूतों की चाबक के समेत खत्म नहीं कर सका। क्या पीदी का शोरबा। क्या नाम है, बनीगाला, बनीगाला के बोलो अकल के अंदो, तुम्हें अपनी औकात का पता चल गया है कि तुम्हारी क्या औकात है उस जमात के अंदर। तुम खबरदार पीपल्स पार्टी का नाम लेने से पहले वजू किया करो, तुम्हारी पूरी जबान से, गंदी जबान से पीपल्स पार्टी का बुरा नाम नहीं आना चाहिए। ये पीपल्स पार्टी इस मुल्क के गरीबों, मस्कीनों, यतीमों की आवाज है। पीपल्स पार्टी की क्यादत ने इन गरीबों, मस्कीनों, यतीमों के लिए, इन मजलूमों के लिए अपनी जानों की कुर्बानी दी है। कौन कहता है कि बीबी मार गई, कौन कहता है कि भुट्टो शहीद मार गया, भुट्टो अमर हो गया, बीबी अमर हो गई। जो मखलूक खुदा के लिए जीते हैं, जो मखलूक के खुदा के लिए काम करते हैं, जो मखलूक के खुदा के लिए तड़पते हैं, वो कभी नहीं मरते, शहीद कभी नहीं मरते। जिंदा है बीबी, जिंदा है बीबी, जिंदा है बीबी, जिंदा है बीबी, जिंदा है। बेनजीर शहीद, उसको कत्ल करने वालों का एक ही मंशूर था, एक ही मकसद था कि वो पाकिस्तान की बका पे वार करना चाहते थे। बीबी शहीद, जिसको पाकिस्तान के चारों सूबों की जंजीर कहा जाता था, वफा की अलामत कहा जाता था, बदबख्तों ने यह सोचा था कि बीबी शहीद के मरने से वो चिराग बुझ जाएगा जिस चिराग ने इस वफा को मुत्तहिद और मजबूत कर रखा है। मैं आफरीन है मर्द आन मर्द हर आसिफ अली जरदारी पे कि जिसने उस मुश्किल तरीन वक्त में जब यह कहा, जब पूरा सिंध आग से चल रहा था, जब पूरे पाकिस्तान में आग लगी हुई थी, हमसे हमारी कायद, हमसे हमारी लीडर को छीन दिया गया था, उस मुश्किल तरीन वक्त में जब लोगों के औसान खता हो जाते हैं, तो औसान खता होने के बजाय हिम्मत जवाब देने के बजाय मर्द हो आसिफ अली जरदारी ने जब पाकिस्तान खपे का नारा लगाया, तो ये बात साबित हो गई कि हमारे खून में पीपल्स पार्टी के कारकुनों की तरबियत में मुल्क से दोस्ती है मोहब्बत है। हम पाकिस्तान के वफाक को बचाना चाहते हैं। आज कुछ बोले, आज कुछ सियासी बोले, आज कुछ सियासी बोले, उस अमर देहोर आसिफ अली जरदारी पे उंगली उठा रहे हैं, आज कुछ ताले किए जा रहे हैं। 11 साल तक तुमने अपने उस पाप आसिफ अली जरदारी को पाबंदे सरा से रखा, 11 साल जिंदगी के कीमती तरीन लम्हात होते, क्या निकाला इन्हीं अदालतों ने, पाकिस्तान की अदालतों ने बाइज्जत और बावकार तौर पर, बाइज्जत और बावकार तौर पर आसिफ अली जरदारी को बरी करते हुए इस मुल्क के पाकिस्तान का सदर बनाया। आज तुम फिर ब्लैकमेल करना चाहते हो, भुट्टो की चाबक से तुम ब्लैकमेल करना चाहते हो। 19 लाख मुकदमे पाकिस्तान की अदालतों में पड़े हुए, उस तरफ तो चीफ जस्टिस साहब का ख्याल नहीं है। और अगर ख्याल है, अगर खौफ है, और अगर एक मुश्तरक एजेंडा है आपके पास, वो ये है कि आप आसिफ अली जरदारी को नहीं छेड़ना,
याद रखो बिलावल भुट्टो की तरफ उठने वाले हाथ आसफ जरदारी मारनेओं की तरफ उठने वाले हाथ को मेरे अल्लाह ने चाल की मदद से अवाम की कुवत से इंशाल्लाह तारा रोकेंगे हम रोकेंगे या नहीं रोकेंगे दोस्तों हम अपनी क़यादत की एक एक कात पे अपनी जानों का नजराना देंगे हम आपके साथ खड़े हैं हम बिलावल भुट्टो के साथ हैं हम बीबी शहीद के फतवे के साथ हैं हम आसफ अली जरदारी के साथ हैं सच कहा रशीद खान साहब अगर हमारी क़यादत को दोबारा आजमाने की आपने कोशिश की तो फिर तमातम मस्त के अंदर होगा और कराची से लेकर तौबा तक इंशाल्लाह ताला पीपल्स पार्टी के कारकुन अपनी क्यादत के शाना बशाना खड़े नजर आएंगे पूरा तुम्हारी निकाल दो अपनी स्कूल को मेरे दोस्तों ये मौजूदा हुकूमत जो आजाद कश्मीर की जिसके तस्करे आज हुए मेरे दोस्तों हुकूमतें बनती हैं अवाम की फलाह के लिए हुकूमतें बनती हैं अवाम की बका के लिए हुकूमतें बनती हैं लोगों के खैर के काम करने के लिए तामीर और तरक्की के लिए लेकिन मकाम अफसोस है मेरे दोस्तों कि जो मौजूदा हुकूमत बनी और एक बदबख्त जिसको बनी गालों से यहाँ मुसल्लत किया गया लाके मेरे दोस्तों उसके कारहाए नमाया आपके सामने है कुछ शर्म होती है कहते हैं कुछ हया होती है कुछ गैरत होती है शर्म भी खत्म होगी हया भी खत्म होगी गैरत भी खत्म होगी बाबा जो काम करते हो उसका क्रेडिट हम देंगे लेकिन पहले जमीन पे कोई काम करके तो बताओ हमने आजाद कश्मीर समेत नीलम के बच्चों के लिए पहले यूनिवर्सिटी दी फिर तालीमी पैकेज में 45 हजारे दिए बदबख्तों तुमने उन 45 हजारों को छीनने की कोशिश की मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आजाद कश्मीर की अदालतुल उज़्मा को उन्होंने आवाम का मुकदमा आवाम के हाथ में फैसला किया हमें अल्लाह ने सुरफरू किया मेरे दोस्तों हमने 172 किलोमीटर रोड पे नीलम वैली के अंदर काम शुरू किया पिछले 2.5-3 साल में एक एक काम पे जो है कोशिश की उन्होंने कि उसको रोका जाए और बदबख्त के बच्चे आप जाके फटियां लगाते हैं तख्तियां लगाते हैं जिस काम को हमने शुरू किया काम ओवर नाइट नहीं होता मेरे दोस्तों रातों रात मनसूबे तकमील पसीर नहीं होते हमें एहसास हासिल है इस बात का कि पिछले 45 वर्षों में नीलम वैली के अंदर बिलखसूस पूरे आजाद कश्मीर में बिलमों तालीम के शोबे में सेहत के शोबे में रसूल साहिब के शोबे में कम्युनिकेशन हो टेली कम्युनिकेशन हो या रोड कम्युनिकेशन हो इतने काम नहीं हुए जितने हमने 10 अरब के उस बजट में किए क्या वजह है कि आज तरक्की का पहिया रुक चुका है 10 अरब बजट नहीं है आप 23.5 अरब बजट है मैं पूछता हूं इस 23.5 अरब बजट के अंदर नीलम वैली में कितने प्रोजेक्ट शुरू किए गए राजा परवेज अशरफ वजीर आजम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान क्या अठ मुकाम तशरीफ लाए तो एक ही मुतालबा था मेरे दोस्तों हमारा कि अठ मुकाम तौबा सड़क चुके उसकी तामीर चाहते थे यही ऐलान हुआ उसकी मंजूरी हुई 7 अरब रुपया मंजूर हुआ कितना 7 अरब बाद में ज्वाइंट वेंचर होता है उसके साथ सऊदी फंड के 10 अरब का जिससे मुजफ्फराबाद कोड़ी गए मकाम पे टनल्स बननी थी ये ज्वाइंट वेंचर होकर 7 अरब का प्रोजेक्ट हो गया 2015 में जब ये प्रोजेक्ट पिछोर हो गया हमने इसका संग बुनियाद वजीर आजम वक्त चौधरी मजीद साहब ने इसका संग बुनियाद रखने की बात की कि वजीर आजम पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ साहब को दावत थी कि तौबट के मकाम पे इसका संग बुनियाद रखा जाए ये बदबख्त शाह गुलाम कादर इस बदबख्त ने जाके वो प्रोग्राम मंसूख करवाया दूसरा प्रोग्राम हमने बनाया फिर जनवरी 2016 में उस वक्त के कायदे इस पे अख्तलाफ मौजूदा वजीर आजम जनाब राजा फारूक कादर खान साहब को इत्मीनान में लिया चौधरी मजीद साहब ने और यह तय हुआ कि मुश्तरका तौर पर हम दावत नामा भेजते हैं वजीर आजम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को और उससे पहले हमने एक गेस्ट हाउस बनाया वजीर आजम पाकिस्तान के लिए तौबट के मकाम पे
कि इस नारा नीलम का संगे बुनियाद तौबट के मकाम पे रखा जाए। मेरे दोस्तों, अभी मैं लतीफ अकबर साहब और सरदार जावेद अयूब साहब चूंकि रास्ते बंद थे, बजरिया हैली हमें हुक्म मिला कि आप जाएं जैसे की तैयारी करें तौबट के मकाम पे। अगले दिन हमने सुबह शोकत स्टेडियम जो है, क्या नाम है, शोकत है, वहां से हैली पे हमने तीनों ने जाना था ताकि जलसे की तैयारी करें तीन दिन पहले जाके। अचानक वजीर आजम पाकिस्तान के दफ्तर से मैसेज आया कि नागजीर वजू की बुनियाद पे तोड़ा नीलम मनसूख किया जाता है। मेरे दोस्तों, जब पता बरारी की तो पता चला कि उस वक्त के वो खबीस ताहिर जो था ना, बर्जीस ताहिर, उस वक्त का वजीर उमूर कश्मीर जिसकी फारूक हैदर के साथ नहीं बनती थी, यह शख्स उसके चरणों में जाके बैठा शाह गुलाम कादर, उसने फारूक दुश्मनी में दोनों मिलके गए वजीर आजम पाकिस्तान के पास और ये वावेला किया कि अगर सड़क का संग बुनियाद रखा तो फायदा पीपल्स पार्टी को होगा। मेरे दोस्तों, हमारी बदकिस्मती की इंतहा उस दिन होगी कि जिस दिन 11th वजीर आजम पाकिस्तान ने शराय नीलम के जो संग बुनियाद रखने की तकलीफ थी तौबट के मकाम पे वो ना रख सके, इनकार किया, उसके पीछे भी ये बदबख्श शामिल था, ये मनुष्य उस वक्त इसके पीछे शामिल था। तो दो टके की मनफेद के लिए मेरे दोस्तों अवाम के मफाद को उन्होंने दाव पे लगाया। मेरे दोस्तों, ये सड़कें जो बनती है ये किसके लिए बनती है? लोगों के लिए होती है, पीपल्स पार्टी के लिए होती है या अवाम के लिए होती है? अवाम के लिए। ये सुकून, ये कॉलेज, ये तालीमी इदारे, ये यूनिवर्सिटीज, ये किसके लिए होती है? ये अवाम की मफाद के लिए होती है, किसी जमात के स्पेसिफिक नहीं होती। प्रोजेक्ट कभी पार्टी स्पेसिफिक नहीं होते, प्रोजेक्ट कभी पर्सन स्पेसिफिक नहीं होते, ये आमतुन्नास की फलाह और बहबूद के लिए होते हैं। और जो मखलूक के खुदा की फलाह और बहबूद के रास्ते में रुकावट बनता है उस पे अल्लाह की 101 बार लानत हो, उस पे अल्लाह की 101 बार लानत हो। मेरे दोस्तों, झूठ बोलते हैं, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, हाय रोज आते हैं, कभी कहते हैं आजकल बट्टू के पुल की मैं तस्वीरें देख रहा था। बदबख्त के बच्चों, ये 2014 में मेरे अजीज शहीद हो गए, तारे चुकता है अल्लाह उसकी कब्र पे करोड़ों रहमतें नाजिल करे, उस शख्स के इमाम पे ये शेरी का पुल, ये चकरा की रोड, ये शेरी की सड़कें, मट्टू की सड़कें और ये कंडोल की सड़कें, ये सारे प्रोजेक्ट रखे गए उस वक्त। प्रोजेक्ट की तकमील में वक्त लगता है, आज तकमील होती है और जाके लगाते हैं। और जरा भी गैरत हो शाह गुलाम कादर, अगर तुम में तुम्हारे कारकुनों में जरा भी गैरत हो तो तुम्हारे लिए टू मरने का मकाम। मैं अगर कारकुनों को कहता कि चूते मार के इसको यहां से नीचे करो, खुदा को गवाह रखे कहता हूं कारकुन चूते मारते इसको, नहीं मैंने नहीं किया बताओ। और अब हाजिर है ये लहू हमारा, एक इशारा, हाजिर है ये लहू हमारा, तेरा एक इशारा, हाजिर है ये लहू हमारा, तेरा एक इशारा। बहुत सब्र हो गया, बहुत सब्र कर लिया मेरे दोस्तों। लोग महंगाई में बिलबिला रहे हैं, लोग बेरोजगारी के हाथों मफलूज हो चुके हैं, प्रख्यात वाले एटम बम करा रहे हैं बिलाद की शक्ल में, लेकिन इस बेगैरत हुकूमत को, बेहस हुकूमत को कोई एहसास नहीं। जितनी बिजली हम सरफ करते हैं वो हमारा बाप भी उसकी कीमत अदा करेगा, उसका बिल अदा करेगा, लेकिन बदबख्त के बच्चों अपनी चोरियों की बिजली तो हमसे ना लो, पैसे हमसे वसूल ना करो। लोगों की चीखें निकल चुकी बिलात देते हुए बिजली के, हम चाहते हैं कि बिजली के बिल अदा हो, लेकिन हम ये मुतालबा करते हैं, डिमांड करते हैं कि जितना मीटर पे हम सर्व करते हैं, जितनी बिजली हम खर्च करते हैं उतनी बिजली हम अदा करेंगे, बाकी तुम्हारा बाप अदा करेगा, नहीं करते हम अदा। मेरे दोस्तों, ये जंगल जो हमारी पहचान है, नीलम की पहचान, ये जंगलात हैं, ये सर सब्ज़ और शादाब चोटियां, ये नदी, ये नाले, ये चश्मे, ये नीलम वादी का हुसन, मेरी और आपकी बका जो है इस शजर के साथ वाबस्ता है, इस दरख्त के साथ वाबस्ता है। मकाम अफसोस है, शर्मिंदगी होती है मुझे कि चोरों को चौकीदार रख लिया गया है। महकमा जंगलात के मायदीन, कंजर्वेटर नीलम, हमें सर्कल बनाने का कोई फायदा नहीं हुआ,
इतने पिछले 50 सालों में जंगल का नुकसान नहीं हुआ जितना पिछले 2.5 साल के अंदर हुआ है। सरकार की सरपरस्ती में मुस्लिम लीग ने उनके कारकुनों के इबा पे उनके कारकुनों के चेहरे पे दस्त करते हैं और ये कहा जाता है कि और काम तो नहीं होता, कोई भी चीज ये काम करो। और अपनी शादी में जो बकरे गए उस बकरे के वजह खुदा को गवाह रखे कहते तो हमारे पास सबूत है कि एक एक किरदार का दस्त काटा गया। फिर जाके जानो तो ऐसी सोच पे हमारी पहचान को क्यों खत्म किया जा रहा है। ये दरख्त हमारी पहचान है पीपल्स पार्टी के कारकुनों, मेरे अल्लाह का फरमान है, अल्लाह के नबी का फरमान है। इस दरख्त की अजमत के हवाले से हमारा दीन हमें मिसाल देता है कि जिसने एक दरख्त लगाया उसने जन्नत में घर बनाया। आओ ऐद करें आज मिलकर कि हमने इस जंगल की हिफाजत करनी है। आज कर ऐद करो हमने इस जंगल की हिफाजत करनी है, हमने जरूरत के मुताबिक इसका इस्तेमाल करना है। नाजायज जरूरत के लिए जो हाथ उठे हैं उस हाथों को काटते हैं, उन हाथों को रोकना है। डीएफओ साहब, कंजर्वेटर साहब, आप अपना किबला दुरुस्त कर लें। डिप्टी कमिश्नर नीलो, आपकी सरपरस्ती के अंदर अगर जेब तराश बैठेंगे दफातर के अंदर, जिनकी नजरें लोगों की जेबों पे होंगी, जिनकी नजरें गरीब की जेब पे होगी, मैं वजीर आजम आजाद कश्मीर से मुतालबा करता हूं कि वजीर आजम साहब आप तो बड़े पाकबाज होने के दावे करते हैं, किधर गई आपकी वो पाकबाजी, किधर गई आपकी वो गुड गवर्नेंस कि यहां ऑफिसर देखने को नहीं मिलते और अगर जो मिलते हैं तो जेब तराश बन के बैठे हुए हैं। बिलखसूस मेरे दाएं तरफ डिप्टी कमिश्नर का दफ्तर जो है लूट को सूट का क्यवारा बन चुका है। इसी साहब इज्जत चाहते हो, अगर इज्जत चाहते हो तो लोगों की जेब तराशी का सिलसिला बंद करो। इमदाद के नाम पे आने वाली रकम, इनाम के तौर पे मिलने वाली रकम के लिए भी किसी से 4 लाख रुपया और किसी से 2 लाख रुपए की डिमांड, कब तक हम बर्दाश्त करेंगे? कब तक मैं गालियां बर्दाश्त करूंगा? कारकुनों की एक हद होती है, लिमिट होती है। हमारी तंजीम साजी का अमल मुकम्मल हो चुका है तकरीबन, अब डाउन और जून को 7 साल का इसकी तंजीम साजी अगले दिनों में मैंने इंशाल्लाह करनी है। फिर मेरे दोस्तों हमारे पास दमादम मस्त कलंदर के बगैर कोई चारा नहीं, कोई रास्ता नहीं। हमने अपने किबले दुरुस्त कर लो, अपने किबले दुरुस्त कर लो। गरीब की जेब तराशी का सिलसिला बंद करो, नाइंसाफियों का सिलसिला बंद करो। और मैं आज एसपी नीलम से भी ये गुजारिश करूंगा कि एसपी साहब ट्रैफिक के नाम पे, ट्रैफिक पुलिस के नाम पे ये जो गुंडागर्दी की जा रही है नीलम वैली के अंदर, एक दिन में दो दो, हफ्ते में 4-4 चालान, गरीब मस्कीन और यतीम लोगों से जो 2 वक्त की रोटी नहीं कमा सकते, ये मकरू सिलसिला बंद होना चाहिए। अगर आपने बंद ना किया तो कल चौक चौराहे में अगर किसी वर्दी पोस्ट पे हमला हुआ उसकी जिम्मेदारी हम नहीं लेंगे, अगर किसी की बेइज्जती हुई उसकी जिम्मेदारी हम नहीं लेंगे। हद होती है बाबा, हमने कसूर किया, अगर कोई तो करो, अगर कसूर नहीं है हमारा तो जेब तराशों से लोगों को महफूज रखो। कब तक हम बर्दाश्त करते रहेंगे? आज भी एक शख्स की मैंने अभी यहां बैठे बैठे टेलीफोन करके एसपी साहब से कहा है कि हद होती है जुल्म की, हद होती है बर्दाश्त की। कब तक हम बर्दाश्त करेंगे? बर्दाश्त के लेवल जब हद से गुजर जाए तो फिर इनकलाब आता है और इनकलाब के लिए पीपल्स पार्टी का कारकुन हम वक्त तैयार। ये झंडे खोल के ना रखो, बुलंद करके ये झंडे बुलंद करके रखने के लिए होते हैं, खोल बंद करके समेट के रखने के लिए नहीं होते। मेरे दोस्तों किस किस जुल्म, किस किस नाइंसाफी, किस किस ज्यादा की बात करें, मैं आपने जितनी गुफ्तगू की है जिन जातियों की तरफ आपने तवज्जो दिलाई है, मैं एक एक चीज को इंडोर्स करता हूं और मैं मुजम्मत करता हूं उन तमाम लोगों की जो इंतकाम पे, नफरत पे मैं अपनी साथ करते हैं। मेरी अपने दोस्तों से, अपने साथियों से मेरी गुजारिश है, मेरी पीपल्स पार्टी के कारकुनों से यह दरख्वास्त कि तंकीद करो, मुखालफत करो दलील के साथ। किसके साथ? दलील के साथ, गाली के साथ नहीं, गाली के साथ मुखालफत नहीं करनी, दलील के साथ मुखालफत करो, आपका हक बनता है।
और मैं दावत करवाना चाहता हूं नौमनूत पीटीआई और पीएमएलएन के लोगों से, इज्जत के दायरे में रह के हम पे तनकीद के तीर बरसाओ, हमारी छाती हाजिर है, हम बर्दाश्त करेंगे। लेकिन याद रखो, भौंकने वाले कुत्तों को हमेशा पत्थर पड़ते हैं। क्या होता है? पत्थर। भौंकने वाले कुत्तों को हमेशा पत्थर पड़ते हैं। तहजीब के दायरे के अंदर रहोगे तो इज्जत पाओगे, तहजीब की लकीर को फलांगोगे तो जिल्लत रसवाई तुम्हारा मुकद्दर बनेगी, नहीं बख्शेंगे। हद होती है हर एक चीज की, हर एक चीज की लिमिट होती है। तुम पीपल्स पार्टी के वजूद को खत्म करने के लिए निकले हो, तुम पीपल्स पार्टी के वजूद की भी बातें करते हो। ये दानिश साहब, एक सिलसिला चल पड़ा है। कराची एक शहर है मेरे दोस्तों, सिर्फ कराची के एक शहर में ये तजावजात के नाम पे 5 लाख लोगों को बेरोजगार किया गया। एक बदबख्त का बच्चा, एक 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 शहर की बात करता हूं मैं, एक शहर मेरे दोस्तों, 1 करोड़ नौकरियां देने के वादा करने वाला अब अंडे और चूजे पे आ गया, और लोगों से हक के रोजगार छीना जा रहा है। अब उसकी बाकियात चलते चलते नीलम में भी आ गए। ये नीलम रोड पे अठमकाम बाजार में ठेले लगा के, रेड़ी लगा के अपने बच्चों के लिए 2 वक्त की रोटी कमाने वाले क्या जुर्म कर रहे थे? क्या किसी का जेब काटे ये जाके? क्या किसी का ढाका मारे? क्या किसी की चोरी करे? अगर नहीं तो इनसे हक के रोजगार क्यों छीना गया? हम इस फैल की पूरे सख्त तरीन अल्फाज में मजम्मत करते हैं और इंतजामिया को हम बावर करवाते हैं। अगर आपने अवाम दुश्मन कार्रवाइयां लॉ एंड ऑर्डर के नाम पे, गुड गवर्नेंस के नाम पे अवाम दुश्मन कार्रवाइयां बंद की, तो फिर इंशाल्लाह ताला पीपल्स पार्टी के कारकुनों को आप मजलूमों के साथ खड़ा पाएंगे, पीपल्स पार्टी की तंजीमों को मजलूमों के साथ खड़ा पाएंगे। हमसे कुछ हो या ना हो, हम जालिम का हाथ रोकने के लिए अपना हाथ जरूर बंद करेंगे, इंशाल्लाह ताला जरूर बंद करेंगे। इसके बगैर हमारे पास कोई चारेकार नहीं है। हर काम माथा पड़ के हो रहा है। जुर्माना करने जाते हैं, देखते हैं पीपल्स पार्टी वाला कौन है उसको जुर्माना कर। ट्रैफिक पुलिस वाला देखता है कि पीपल्स पार्टी वाला कौन है उसको जुर्माना करो। मजिस्ट्रेट जाता है बाजार में, पीपल्स पार्टी को बाना बनाता है, निशाना बनाता है। बाबा बहुत हो गई। अभी जहां कहीं भी जरूरत होगा आपने हमें बुलाना है, आपने हमें कॉल करनी, आपने हमें बताना है, वो जंगलात का हो, पुलिस का हो, माल का हो, ये किसी भी सतह का जुल्म और ज्यादती हो, हम एहतराम के साथ आज कह रहे हैं। कल ये एहतराम हम घर छोड़ के आएंगे और हम उस कमेंगी का जवाब उसी कमेंगी के साथ देंगे। याद रखने का, हम नहीं मानते, हम नहीं मानते, हम नहीं मानते।